ऑल डे भी। ओ भाई थैंक यू आमना इस समय है ना अविनाश सब रेडी है आमना आमना रेडी हाँ रेडी रेडी गाइस ओके धीरज जी पहले तो बहुत बहुत बधाई है थैंक यू अच्छा चल रहा है गाना और कपिल नाम के पीछे कुछ ऐसी ट्विस्ट है हमारे इंडस्ट्री में जो अलग से ही निकलते हैं जितने भी कबीर आज तक मैंने देखे क्या कहना चाहूँ कितने अच्छे रिस्पॉन्स आए हैं यार आई एम गेटिंग ग्रेट रिस्पॉन्स आई एम गेटिंग ग्रेट फीडबैक अबाउट द सॉन्ग अबाउट द वीडियो जिसने भी देखा है बहुत तारीफ की जो स्टोरी लाइन थी जो गाना है जो लोकेशंस हैं जो हमने थोड़ी बहुत एक्टिंग की है स्पेशली प्रतीक सैंग इट सो वेल उन्होंने बहुत अच्छा गाया वो दिल को छूती है उनकी आवाज़ एंड आई ट्राई टू डू जस्टिस टू द कैरेक्टर कबीर और द सॉन्ग केम आउट सो ब्यूटीफुल एंड द वीडियो केम आउट सो ब्यूटीफुल एंड आई एम गेटिंग ग्रेट रिस्पॉन्स धीरज हाउ दिस सॉन्ग केम टू यू कुछ बताना चाहोगे यार आमना इज लेट्स हैव आमना आल्सो विद अस मुझे कैसे मुझे प्रतीक ने कॉल किया द सिंगर एंड ही अप्रोच मी फॉर द सॉन्ग और मैंने जब सॉन्ग सुना तो आई टोल्ड माई वाइफ विनी कि दिस सॉन्ग आई वॉन्ट टू डू एंड आई विल डू दिस सॉन्ग and some of the things fallen you know fell into place it and just I fell did into this. Place, yeah, yeah. yeah and I was surprised ki amna aur mujhe pehle kabhi kyun nahi ek sath cast kiya gaya main jab amna se pehli baar mila maine amna ko yahi baat boli ki mujhe I mean it's been 14 years for me in the industry hum dono ko ek sath hello hi how are you good you're being so main yahi keh raha tha ki hum dono ko sabhi ek sath kabhi cast kyun nahi kiya and this is the good platform to be on amna how this song keep you show batana jaldi the chemistry between you and I think it was same as him. Yeah, when I heard the song, I knew that I had to do it. And when I heard that he was doing it, of course. And I'm glad that they thought she was the one. Actually, she's really done she's a lot of research. She's our producer, creative, got us together. Yeah. So I think she got the whole team together, and we made this beautiful song. Dheeraj, after me. महीनों की बात करूँ जिस तरह का प्यार मिल रहा है आपके शो को भी प्यार मिल रहा है गाने को कितना ब्लेस फील कर पा रहे हो इस तरह की ऑडियंस आपको जितनी प्यार देती है धीरज ग्रेट यार मैं सिर्फ शुक्रगुजार हूँ उनका आई एम वेरी थैंकफुल आई फील ब्लेस्ड कि इतना प्यार मिलता है मेरे प्रोजेक्ट्स को चाहे वो शो हैं चाहे गाने हैं मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि मैं इतना प्यार है मैं थोड़ा बहुत भी वापस दे पाऊँ बाई डूइंग जस्टिस टू दीज काइंड ऑफ कैरेक्टर्स आई विश एंड I mean, I'm very thankful and I feel blessed because I'm getting all your love, guys. Thank you so much. Thank yeah, you. So much love. I keep on seeing all your fans yeah, creating yeah. all the they, things they for you. They do a great job. I mean, keep trending me on Twitter, keep trending me on different social media platforms. So I'm really touched and I just want to say thank you so much for all the love, guys. Thank you so much. Amna. Hello. Hi. Come. Congratulations. How are you? Amna, mera sawal aapse tha. काफ़ी ब्रेक ऑन एंड ऑफ दिखते हैं बट सोशल मीडिया पे काफ़ी मैं आप पता नहीं कमेंट सेक्शन कितना बढ़ते हैं बट सोशल मीडिया पे भी काफ़ी चर्चा हो रही थी यू शुड कम अप विद एन इंडिपेंडेंट सॉन्ग रियली यस और इस तरह का गाना आना और इस तरह के धीरज जी के साथ रहना और इस तरह की केमिस्ट्री पिक्चर में भी काफ़ी अच्छी केमिस्ट्री लग रही है आप दोनों की ओवरऑल व्हाट यू वांट टू से अबाउट द रिस्पॉन्स फ्रॉम योर फैंस I'm saying, I mean, it's like a terrific response that we've got.
But also, I want to thank Dheeraj because it's not possible to get this kind of chemistry if you're co-star. Come on, it's always a give and take. No, it's you. So yeah, he made me so comfortable. No, it was you. Like, I mean, the first time we met and we cracked, you know. It just happened. It just happened. I mean, we were into each other and, you know, we were... Like, we didn't discuss anything. We were just on the stage and performing. And I think that was very natural to us, we tried to keep it more organic. I think that is what works in chemistry, in romance, you know. Yes. Chemistry, more you try to, yeah. Yes, absolutely. Sanaji, how did it feel to be at a producer's hat as well? It feels good, yeah, when people appreciate your work. Come this side, for the mic. Yeah. It feels good when people appreciate what you're doing, and I got a lot of messages from their fans saying that they've done really good, your video is good, so it was good, yeah. And why did you choose Abad as a project? I mean, why did you choose project? So because it was very melodious when I heard that, I really loved the song and I could connect, and I thought people will connect with this, so yeah, that is why. And how is your difficult was to bring the big stars in the project as such? It was not that difficult, yeah. They were very happy and they were ready to come on board. And so they told me that Amna is doing it, and they told Amna that I'm doing it. So we came together. Yeah, so yeah. We just came together. It just happened, yeah. What's the upcoming besides this? I mean, any project you're working on right now? So there are more music videos coming. I think you should just wait for it, and I should not reveal about that. So, because then everyone will come to know about it, so let's keep it like a surprise. As it's a new channel, people will come and see, and my channel will grow, and that is a perk for me. So yeah, bye. Come. You want to come here, Pratik? We'll go there. Yes, please come. Aap bhi mere ho. Ja rahe ho. Yes, please ask. I feel great. This is a very big song for me. As I said, I spoke to Dheeraj also in the morning. That this is the biggest milestone in my entire career of music composition and being as a singer, and she's the one who took it forward. Yes. How was the experience? Experience is, it's a ride, so and it has to be a ride. Otherwise, you don't miss anything. You'll just pass it off. Yeah. Thank you so much, guys. Come. अच्छा अपना चल रहा है वहाँ पर अभी थैंक यू चारों लोग साथ हैं बिल्कुल आइए कम धीरज विल गो देयर आइए बोलिए और सेट उधर किधर छुप के मैं नाम ले लेता तो उसका done.
अफसाना जी, जी जी मैं अफसाना जी से फर्स्ट टाइम मिला हूँ और पहली बार मैं अफसाना जी को थैंक यू बोलना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे इनवाइट किया है इस एल्बम के लिए, और अफसाना जी को ऑल द बेस्ट फॉर दिस आबाद एल्बम, और मेरी गुड विशेज़ हैं कि ये एल्बम बहुत हिट हो, बहुत सक्सेस हो, और जो इसके मेन लीड हैं, जो पैर हैं, उनको बहुत कामयाबी मिले, तो मैं ऐसे विश करता हूँ। बिल्कुल सर, मैं यही कहना चाहूँगा कि मेरी तरफ से मेरी गुड विशेज़ हैं उनके साथ में, और बहुत ही अच्छे एक्ट्रेस हैं दोनों भी, जो लड़का लड़की हैं वो बहुत ही अच्छे एक्टर्स हैं, और मैंने उनको पर्सनली भी जानता हूँ, और मेरी गुड विशेज़ हैं कि वो बहुत कामयाबी हो उनको, बहुत सक्सेस हो, और ये एल्बम उनकी सुपर डुपर हिट हो। सर मेरा अपकमिंग, मेरा नाम उस्मान खान है, एज ए म्यूज़िक कंपोज़र हूँ मैं काम करता हूँ। मेरी अपकमिंग 3-4 फिल्में हैं, जो गबरू गैंग है, चेस है, और रेत का दरिया है, और अभी मेरी 2-3 एल्बम अभी रिलीज़ हो रही है, रब्बा मेरे रब्बा, फिर तूने दिल मुझको दिया, तो ये सब एल्बम अभी रिलीजिंग पे है, नेक्स्ट मंथ रिलीज़ होगी। तो मेरे लिए सबसे ऊपर वाले से दुआ है कि मुझे कामयाबी मिले, और एज एन एक्टर भी मेरी फिल्में कुछ आई हैं, और अभी एक सलमान भाई की बायोपिक भी कर रहा हूँ मैं, तो ये सब चीज़ें हैं, छोटी छोटी चीज़ें हैं, देखते हैं क्या होता है। थैंक यू। ऑडियोज आए थे, बट दिस इज़ लाइक अ बिग माइलस्टोन, बहुत अच्छा रहा एक्सपीरियंस, एंड आई फील ब्लेस्ड क्योंकि अफसाना के लेबल पे जो पहला गाना है वो मेरा है, तो मैं हक से बोल सकता हूँ, और ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है आई फील, कि बहुत अच्छी चीज़ है जहाँ पे आप एक लेबल के शुरू होने का एक पार्ट बनते हो, तो बहुत अच्छी बात है। It took me some time, but then I decided to come up with a production house, and then we did a lot of research that how to start. So then we started meeting people, and then everywhere we used to go, we used to learn some new thing, and learning, and we reached to him, and then we bought some songs from him, and then some other music directors also. And then we just thought that let's start with shooting and then come up with something. So then the channel starts, now people start knowing the channel and it starts building. So then people will unfortunately come and work with us when they know what are we creating and we are not compromising with the quality. So yeah, quality is my first preference, then quantity. So. I am actually very shy as a person. I'm still feeling shy talking in front of the camera. So I know that I won't be able to, I can, but still, if I can do something better than this, then why not? Yes,
I'm looking forward to make a documentary or maybe some episodic series or something. But first we have some music videos to work on, so we will complete that and then switch to इसी महीने में एक और गाना भी आने वाला है, देन जनवरी में दो सॉन्ग्स हैं, एंड फेब में एक और सॉन्ग, शायद जैन फेब में ही हमारा एक और गाना है, और बहुत सारी चीज़ें लाइनअप में हैं, प्लस वापस से स्टार स्पोर्ट्स का आईपीएल, ये सारे कप्स शुरू हो जाएंगे, उसका भी सारा म्यूजिक मेरे पास ही है. सो यस, थैंक यू. इधर से चलो, अनुषा जी से आओ, मिलाते तुम मिली मैं मिले कैमरा कौन सा है? सुपर्ब यार, टू ऑफ माय फेवरेट पीपल, धीरज इज अ वेरी वेरी डियर फ्रेंड एंड अ ब्रदर, एंड आमना इज अ वेरी वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइन, एंड इवन अफसाना द प्रोड्यूसर, इट्स अ फर्स्ट म्यूजिक एल्बम एंड आई एम वेरी हैप्पी कि मैं उनके लिए यहाँ पे शामिल हुआ हूँ. उनका गाना बहुत अच्छा है, बहुत ही अच्छी केमिस्ट्री है जो धीरज और आमना की है, सो आई एम वेरी हैप्पी टू बी हियर एंड आई विश देम ऑल द लक. या फिलहाल तो कुंडली भाग्य चल रहा है, नेवर से नेवर, जब भी कोई अपॉर्चुनिटी मिले या जब मुझे लगे कि यार ये मेरे लिए राइट टाइम है, डेफिनेटली आई विल हिट अप अ रियलिटी शो, बट एज ऑफ नाउ आई एम हैप्पी इन कुंडली भाग्य. सो दैट्स इट. ये टीम का प्यार, ये टीम का प्यार है यार, और 5.5 साल हो गए कुंडली भाग्य को, एंड ऑडियंसिस ने मेरे को नहीं पूरी टीम को इतना प्यार दिया, इतना प्यार दिए, कोई भी हो आप किसी से भी पूछना, हमारे को एक्टर्स से सबको बहुत प्यार दिया, एंड आई होप कि ये शो चलता रहे. या प्रियंका है, प्रियंका इज़ अ फ्रेंड, बट आई हैव नॉट सीन द शो टू बी वेरी ऑनेस्ट दिस टाइम, सो आई विश हर ऑल द लक. थैंक यू गाइस. जी जी, इट्स ऑलवेज गुड ना, यू डूइंग अ न्यू सॉन्ग एंड दैट सॉन्ग ऑलवेज स्टेज, सो इफ द सॉन्ग इज गुड इट्स ऑलवेज रिमेम्बर्ड. मैंने ऐसे 2-3 गाने किए जो हमेशा रह गए, इट्स गुड. जी, OTT इज कम्प्लीटली डिफरेंट, इट्स अ फन स्पेस, इट्स चैलेंजिंग. सो हम लोगों ने बहुत साल से TV किया है, सो OTT में शिफ्ट कर रहे हैं अभी हम सब. आई एम वेरी हैप्पी, आई वाज जस्ट चैटिंग विद करण, उसने एक बहुत बड़ा लीप लिया है खाकी से, सो वी ऑल आर फॉलोइंग. आमिर, आर यू फॉलोइंग बिग बॉस? आई ऑलवेज फॉलो बिग बॉस, आई एम अ फैन. मुझे एक बार बिग बॉस बहुत अच्छा लग रहा है, आई थिंक बिग बॉस इज अमेजिंग, सलमान भाई इज एब्सोल्युटली फैब. वीकेंड के लिए तो मैं हमेशा रुकता हूँ, एंड this time I think it's I love Big Boss this year. आने वाले अच्छा, मैंने देखा नहीं, प्रोमोज नहीं देखा. मेरा वो टीम फेमस है, आई लाइक हम एवरीबडी लाइक्स अब्दू, सो अब्दू इज क्यूट. आई लाइक शिव, आई लाइक साजिद, आई लाइक स्टैन, आई लाइक दैट गैंग. यार आई डोंट नो, मतलब मैं देख रहा था, कल रात को ही एपिसोड देख रहा था, सो मैं हाँ मैं बोल सकता हूँ, अगर आई डोंट नो इफ ही मेंटेड ऑन नो, बट शालीन थोड़ा बोल देता है, वो रियलाइज नहीं करता, आई थिंक दैट्स हिज प्रॉब्लम. आई नो टीना, आई नो टीना, आई नो साजिद, हु एल्स इज देयर?
there? I know Charlene. I know. Nimrit, I don't know. Priyanka, I don't know. But देखो मैं बायस क्यों, मेरा फेवरेट अलग है और मेरे दोस्त अलग है. टीना एंड शालिन की केमिस्ट्री कैसी लग रही है? काफी लोग कह रहे हैं दे आर जस्ट डूइंग फॉर गेम. व्हाट डू यू वांट टू से? मैं कुछ नहीं बोलूंगा. चलो बाय. कहाँ पे आप बताओ? कहाँ पे? इधर आ गए. मैं बाइट करना है एक. आमना इज अ वेरी वेरी ओल्ड फ्रेंड और हम लोग ने टेलीविजन में देखा ही है हाउ बिग अ सुपरस्टार शी इज बिन. मेरा टेलीविजन जर्नी जो था होंगे जुदा नाम करके एक शो था राकेश और आमना का जिसका मैंने म्यूजिक किया था. सो वी आर फ्रेंड्स सिंस दैट एंड धीरज इज ऑब्वियसली अ वेरी बिग स्टार ऑन टीवी नाउ. और गाना भी जो प्रतीक गांधी ने गाया बहुत अच्छा है. सो इट्स गुड. अच्छा टाइम है, इंडिपेंडेंट म्यूजिक हो रहा है, ओरिजिनल गाना हो रहा है, तब तक सब अच्छा है. जी भाई, खुद प्रोड्यूस करोगे तो मुश्किल होगा, एक्टिंग कर रहे हो सिर्फ तो फिर यानी सीखते सीखते आदमी सीखता है. बट एज अ म्यूजिक डायरेक्टर मैंने वो जंप लिया है, 2-3 सिंगल्स किए हैं. यानी मैं ऐसा एक्टिंग में मेरी कोई ऐसी दिलचस्पी नहीं, बट मेरे जो फैंस है दे लव मी डूइंग दिस, तो मैं उनके लिए करता हूँ. पाइपलाइन पाइप खुल के फटेगी तब तू देखेगा तेरे को. मैं क्या बोलूँ यार, मेरे तो 5-6 रीमेक है, 110 गानों का करियर है, 5 रीमेक अपन बच गया. अभी जो कर रहे उनका प्रॉब्लम है. चलो थैंक यू, ऑल द बेस्ट टू दिस टीम फॉर अ ग्रेट वीडियो.